समय रात के 12 बजे ध्यान से सुनना। एक बार फिर से सुनिए। दोस्तों आप सुन सकते हैं ये किस चीज़ की आवाज़ है। इस टाइम रात को सभी घर के अंदर होते हैं, रेस्ट कर रहे होते हैं और समय हो गया है रात के 12 बजे। आधी रात हो रही है और तरह तरह की आवाज़ें बाहर से आ रही है। जंगली जानवर है कोई, और कितने ज़ोर से आवाज़ आ रही है आप सुन सकते हैं। ये क्या हो सकता है? काफ़ी कन्फ्यूज़ थे क्योंकि आवाज़ ही कुछ ऐसी थी, डरावनी, भयानक सी लग रहा था कि क्या है ये? और इस तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पे चांद आपको दिख जाएगा। और ये कौन सा जानवर है कोई पता नहीं। इस तरह से तो यहाँ पहली बार ही जानवर इस तरीके से अलग आवाज़ आ रही है। और कौन सा जानवर है पता नहीं। दोस्तों आप जो वहाँ नीचे उस पहाड़ी पर जो नीचे जगह है वहाँ पर देखेंगे उस जगह को, तो वहाँ पे रात को कुछ अजीब तरह की डरावनी डरावनी आवाज़ें आ रही थी। और पता नहीं क्या था, पर इस तरह की आवाज़ें आ रही थी जो आज से पहले हमने नहीं सुनी। सभी गांव वाले जो थे वो डर गए थे कि ये क्या था। और वो जो आप जगह देख रहे हैं नीचे, वहाँ से इस तरह की आवाज़ें आ रही थी। रात को 11:30-12 बजे का टाइम था। दोस्तों आप सुन सकते हैं ये किस चीज़ की आवाज़ है। जंगली जानवर है कोई, और कितने ज़ोर से आवाज़ आ रही है आप सुन सकते हैं। गांव की जो शाम होती है, रात होती है, वो इस तरह से शांति। और इस तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पे चांद आपको दिख जाएगा। और ये कौन सा जानवर है कोई पता नहीं। इस तरह से तो यहाँ पहली बार ही जानवर इस तरीके से अलग आवाज़ आ रही है। और कौन सा जानवर है पता नहीं। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, बेल आइकन का बटन प्रेस करना ताकि ऐसी वीडियो आपको देखने को मिलेंगे एक और भी नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।